वेलकम टू ट्रैवल एंड फन। आपको हम अपने चैनल में एक बार फिर खुशामदीद कहते हैं। इस टाइम दुबई में बारिश हो रही है, ये आपके सामने कितना खूबसूरत नज़ारा है दुबई का। ट्रैफिक रवां दवा है रोड्स पे। हम भी इस बारिश को जो है वो एंजॉय कर रहे हैं। आपको भी दिखाते हैं कि क्या खूबसूरत सीन हैं दुबई में। आप भी इसको एंजॉय करें। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आती है तो हमारे चैनल ट्रैवल एंड फन को लाजमी इस वीडियो को लाइक भी करें और सब्सक्राइब भी करें, ताकि आने वाली वीडियोस की अपडेट आपको बर वक्त और टाइमली मिलती रहें और हम इस तरह की जो है वो खूबसूरत और ब्यूटीफुल जो वीडियोस हैं वो आपको जो है वो मज़ीद पेश करते रहें और हमें जो है मोटिवेशन मिले। देखें बारिश के बाद क्या खूबसूरत सीन है। हल्की हल्की बूंदाबांदी अभी भी हो रही है। ये आसमान के नज़ारे हैं आपके सामने इस टाइम। खूबसूरत सीन्स दुबई के। बारिश जो है वो इस टाइम तकरीबन जो है वो रुक चुकी है। ये आपके सामने F38 नंबर बस इस टाइम जो है वो गुजर रही है। देखें ये हमारे भाई तलाबिद क्या खूबसूरत नज़ारा है जी बारिश के बाद का। Awesome scenes.